तो आज मैं बनाने जा रहे हैं बंगाल का एक फेमस डिश जो आप घर बैठे कोई भी स्टेट में इस वीडियो को देखकर घर में आसानी से बनाकर खा सकते हैं। तो हम बनाने जा रहे हैं आज माछेर माथा दिए मूंग दाल तो खाए ही होंगे, लेकिन आज हम बनाएंगे मसूर दाल दिए माछेर माथा। तो बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, और एक बंगाली फूड है जो आप लोगों को हम शेयर करेंगे किस तरह आप घर में बनाकर इजी तरीके से खा सकते हैं। तो उससे पहले हम बनाएंगे चाय, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम है। तो किस किस के घर में ऐसे लोटे में दूध रखा जाता है मुझे कमेंट करके बताइएगा। और यहाँ पर मॉर्निंग का टाइम है, तो सबसे पहले हम बनाएंगे चाय। तो सबसे पहले क्या करते हैं, अदरक को छोटे साइज़ का एक टुकड़ा लेते हैं अदरक का, उसे छीलकर साफ़ कर लेंगे। तो इस तरह से छोटे साइज़ का एक अदरक का टुकड़ा लेना है और इसके छिलके उतार लेना है। तो इंडिया में तो बहुत तरह का चाय बनता है, लेकिन कभी कभी आप अदरक और गोल मिर्च का चाय बनाकर पीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर हमने छोटे टुकड़े अदरक लिए और छोटा चम्मच से 1 चम्मच गोल मिर्च लिए हैं, यानी आप 6-7 दाने लेंगे गोल मिर्च का। और यहाँ पर मैंने 2 कप दूध लिए हैं, उसमें चाय पत्ती और चीनी ऐड कर दिया 1-1 चम्मच। अब क्या करना है, इसे हल्का सा दरदरा कूट लेना है। अभी क्या थोड़ा बारिश का मौसम है और ठंडा भी लगता है, तो इस मौसम में क्या करें, आप अदरक का चाय पिया करें, इससे खांसी जुकाम से आप बचे रहेंगे थोड़ा। और इसको डालकर अच्छे से खौला लेना है। 2-3 बार उबाल आने के बाद गैस को कर देना है बंद। यहाँ पर देखिए कलर कितना सुंदर आ गया है और फ्लेवर भी अच्छी आ रही है। तो मॉर्निंग में इस तरह का अच्छा चाय मिल जाए बनकर तो दिन फ्रेश लगता है। सुबह सुबह एक अच्छी चाय पीने से मूड फ्रेश हो जाता है। तो बनकर रेडी हो गया, अब इसे हम छान लेते हैं। ये तो गरम बड़ा है साइज में कप, लेकिन हम लोग थोड़ा थोड़ा करके चाय पीते हैं इसमें। तो चाय बनकर रेडी हो गया। बहुत ही टेस्टी बनी है। अभी क्या है कि खाना बन चुका है और कुछ खाना बनाना बाकी है। तो जैसे कि यहाँ पर बना है सोयाबीन की सब्जी, जो लोग वेज खाते हैं वो सोयाबीन की सब्जी आज खाएंगे। और यहाँ पर एक पीस मैंने मछली रख दिया था, इसे हम बनाएंगे माछेर माथा दिए मसूर दाल। तो मूंग दाल तो खाई होंगे, लेकिन आज हम मसूर दाल से बनाएंगे। तो अभी क्या है कि इसमें आधा घंटा के लिए नहीं 20 मिनट के लिए हम क्या करेंगे, नमक और हल्दी मिक्स करके रख देंगे। यहाँ पर एक माथा है, एक का आधा माथा है, तो ज़्यादा हल्दी डालने की ज़रूरत नहीं है। एक छोटी चम्मच हल्दी लेंगे और थोड़ा सा नमक लेंगे, इसे मिक्स करके रख देंगे। तो इसे हम 20 मिनट के लिए रख देते हैं मिक्स करके, और चढ़ाएंगे कढ़ाई अभी गैस पे। तो कढ़ाई को रख दिया गरम होने के लिए। अब इसमें डालेंगे सरसों तेल। तो मैं तो बंगाली नहीं हूँ, बंगाली लोग क्या करते हैं, घी में फ्राई करते हैं। तो हम लोग जो नॉन बंगाली होते हैं वो मछली के साथ घी से नहीं खाते हैं, तो हम यहाँ पर सरसों तेल में फ्राई कर रहे हैं।
वैसे सरसों तेल में मछली थोड़ा टेस्टी बनती है, तो सरसों तेल में ही मुझे बेटर लगता है मछली बनाना। तो देख सकते हैं बहुत डीप फ्राई मैंने कर लिया, इसे करारा ही भाजना है तेल में। और एक प्लेट में निकाल देते हैं। तो मूंग दाल दिए माछेर माथा दाल तो खाए ही होंगे, लेकिन हम आप लोगों को बनाने सिखाएंगे मसूर दाल दिए माछेर माथा दाल। तो नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को हम ये रेसिपी शेयर करेंगे कि कैसे बना सकते हैं। ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड।